छोटा मोटा मौसम बदला नहीं, खांसना शुरू। अरे ये खांस आसानी से बंद क्यों नहीं कर लेते हो इस नुस्खे को उपयोग करके? आधा चम्मच जीरा उसको कूट पीस के बढ़िया दरदरा बना दीजिए, एक गिलास पानी में डालकर उसको उबाल दीजिए। जब पाव पानी शेष रहे उस दौरान छान के गुनगुना ही पी लीजिए और चद्दर ओढ़ के सो जाइए। ये काढ़ा आपकी खांसी को एक दिन में ही कफ बाहर निकाल देता है, इतना बेहतरीन काम करता है ये नुस्खा। विस्तृत जानकारी यहाँ देख लाभ प्राप्त कर लीजिए। ऐसी ही नित्य नई नई आसान जानकारी के लिए इस पेज को फॉलो कर दीजिए। दूसरों की भलाई का मन मूड बन गया हो, जानकारी शेयर कर दीजिए। एक लाइक मेरे लिए।